वार्नर ऑन पे मारे जा रहा था वो, तो उसको कोई रोकने वाला नहीं था। हमें सुबह का प्रोग्राम निकालें जरा। जी आपने कहा था बिल्कुल। हमने क्या कहा था कि वार्नर का जॉब ये है कि आपने विकेट पे रहना। मिडिल ऑफ द इनिंग्स जब ये लेग स्पिनर और लेफ्ट आर्म आएंगे ना, तो आपने इनको डील करना है। किया उन्होंने सही। आपको पता लग रहा है कि अगली टीम स्ट्रैटेजी क्या करके आएगी। यार ये जो आप जिनको करोड़ों रुपया दे रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं। अच्छा, एक कैच जो ड्रॉप हुआ जरा देखें दोबारा। समी आप भी देखें, आमिर आप भी। तो बड़ा आसान सा कैच था खेलना कहीं चाह रहा था, और ये बिल्कुल इजी कैच था जो कि उसामा मीर से ड्रॉप हुआ। माना कैचेस ड्रॉप होते हैं, लेकिन ये तो बहुत आसान कैच था। समी क्या कहेंगे? या बिल्कुल देखें, जिस तरह डेविड वार्नर ये फॉर्म लेके इस मैच में आए थे, तो ये चांस देना उनको, समझ लें आप। उसके बाद उन्होंने बिल्कुल अटैक शुरू कर दिया। जाहिर सी बात है, जब इंसान को चांस मिले, को एक चांस भी मिलता है उसको अवेल कर। जी हाँ। और देखें स्टार्ट ऑफ द प्ले उनको बॉलें मिली, बाउंड्री बॉल, जिसका उन्होंने फायदा उठाया। तो बाद में बीच में अच्छी बॉलों को भी हिट कर गए वो। तो ये था कि सेट हो गए थे। जी हाँ, तो ये स्टार्ट अच्छा लेना था। हमने शुरू में सुबह भी बात की है कि हमें नए बॉल पे स्ट्राइक करना है, बहुत ज़रूरी है। और अगर हम स्ट्राइक नहीं करेंगे तो कंटेन बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये इम्पैक्टफुल प्लेयर है। देखें 60 गज 61 गज की बाउंड्री है, विकेट इतना फ्लैट है, तो उन्होंने बॉलर पर अटैक ही करना है। तो हमें कहीं ना कहीं प्लान ए बी सी कहीं होता है, लेकिन हमें नजर नहीं। प्लान की बात कर रहे हैं समी, कोई प्लान नजर कोई है ही नहीं था। कोई है ही नहीं था। देखिए आपको मैंने एक बात की कि वार्नर जो है वो एंगल बॉल को ड्राइव करने जा रहे हैं, 2 दफा आउट हुआ ऑलरेडी, आउट ऑफ फॉर्म है। वो चाहते हैं कि बल्ले के ऊपर गेंद लगे। अब राउंड द विकेट आ गए। अब जब फास्ट बॉलर, राइट आर्म फास्ट बॉलर राउंड द विकेट आएगा, वो बल्ले में आएगा गेंद। बिल्कुल वो बल्ले में आना गेंद। आप यू प्लेड इन देयर हैंड, और फील्डिंग भी बहुत पैथेटिक थी। पैथेटिक कैचेस ड्रॉप किए आपने। आप इन दोनों की इनिंग्स अलग कर निकाल दो। हाँ, तो फिर हाई बचा स्कोर क्या है उसके बाद? 21। हाँ, उसका मार्कोस। तो हम यही तो कह रहे थे कि भाई पहले बैटिंग, कल रात को प्रोग्राम निकाल लें। हमने क्या क्या पहले बैटिंग करो, इनके लिए चेज करना मुश्किल है। पहले भी फंस चुके 2 मैचों में इंडिया के अगेंस्ट। और अगर आपने 300 किया है ना चेज करते हुए, अगर आप पहले बैटिंग करते, अगर आप 325 भी कर जाते, ये कर जाते। बहुत मुश्किल था, बहुत मुश्किल था। हाँ, फिर अंडर प्रेशर होते ना कि एक टारगेट। चलो एक बात थी कि आप टॉस जीत के उनको पहले बैटिंग करवा रहे हो। अगर ऑस बहुत ज्यादा पड़ी हुई, कोई पड़ी ऑस आज कुछ थी। ये बैटिंग कार्ड देखे आमिर कि 163 121, उसके बाद जो है 21 हाईएस्ट है, बल्कि एक्स्ट्रास जो है वो 25 है। अब अंदाजा लगा ले। तो ये सभी इस बैटिंग कार्ड को देखते हुए स्मिथ भी फेल हुए, 7 रन बना सके। इंग्लिश ने भी 13 किए, लवोशेन ने भी जो है वो 8 रन बनाए। तो इसका मतलब है कि उनकी बैटिंग तो फिर सिवाय इन 2 के अगर इनके रन निकाल दे तो कुछ भी नहीं था फिर। जी हाँ, लेकिन देखें जिस तरह से उन्होंने बैटिंग की, मोरल बिल्कुल डाउन कर दिया था हमारी टीम का। आप देखें अगर, तो बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल एकदम नीचे हो गई थी। ऐसा लग रहा था कि हम बस बचना चाह रहे हैं कहीं भी। तो ये बहुत अलमिया है। देखें बात हमने पहले की थी कि देखें 300 रन का विकेट था, ये सिर्फ 50-60 एक्स्ट्रा रन थे जो हमने अपनी बॉडी लैंग्वेज से दिए और ख़राब बॉलिंग से दिए। अगर कहीं भी ये स्कोर 3 रन आउट के पास था तो हम चेस कर सकते थे। तो ये रियलाइज़ नहीं हुआ। बहुत ही ज़्यादा वो जैसे कहते हैं ना, हाइप में गए और एकदम ही हाइट डाउन कर लिया। हालांकि आप एक्सपेक्ट करें इन कंडीशन में बॉलर को मार तो पड़नी है, तो आपने फिर अपना बेस्ट ऑप्शन लेना है। आपके मेरे ख्याल में आपने काम नहीं किया कि आप बेहतरीन ऑप्शन आपका क्या है। आप स्लो बॉल कर रहे हैं, 30 ओवर के बाद आपने स्लो बॉलें करनी शुरू की हैं। तो कहीं ना कहीं जो है कि प्लानिंग इस तरह नज़र नहीं आई। और आमिर जिस तरह से हम ऑल आउट हुए, हमारे पास फिर भी अगर 46वें ओवर में हम ऑल आउट हुए तो 4 ओवर्स और 3 गेंदें फिर भी हमारे पास बाकी थी। तो आप देखें ना कि फिर इसका मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ जरूर थी। कब से कह रहे हैं कि अगर आपके टॉप 6 बैट्समैन नहीं करते ना, बच्चे वाली टीमें जो है ना, उनके खिलाफ आपके नीचे वाले बैट्समैन कर जाएंगे। बड़ी टीमें जो है जब आप वो कंट्रोल कर लेती है, वो नहीं करने देते। देखिए ना आप, देखिए आई डोंट हैव एनी ग्रज अगेंस्ट नवाज, बट ही डजंट फिट इन। आप उसको खिलाए जा रहे हैं यार। ये विकेटें देखे जिस तरह, कितना आला कैच लिया उसने, कप्तान पैट कमिंस ने बाबर आजम का। और इस तरह से उन्होंने भी कैचेस ड्रॉप किए, लेकिन कैचेस उन्होंने लिए। देखिए जो मेजर चीज थी कि बॉलर्स को मार पड़ी, हमारे भी बॉलर्स को मार पड़ी, लेकिन जो कप्तान ने मेरे ख्याल में जिस तरह मैक्सवेल को यूज किया आज, स्टोइनिस को यूज किया जिस तरह आज, और एंड में
बड़ा मुश्किल काम होता है लेग जंपा को स्पिनर लेकर को आखिर में रोकना। हाँ। लेकिन वो एवरेज 9 के ऊपर ले जाके उन्होंने कहा आओ जंपा, और उसने आते ही आउट किए, फिर 4 आउट कर गया। 4 आउट कर गया। देखिए बात यह है कि कैप्टन जो है ना, ही इज एज गुड एज हिज टीम। ये जंपा की विकेटें और देखिए आप। ये जितने भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं ना बाबर के ऊपर, इनको क्रिकेट का पता नहीं है। जो टीम है ना, जो टीम है, और बाबर का इसमें कसूर है कि इनके साथ खेलता आ रहा है, और कप्तान जो है वो बताता है टीम को कि भाई आपसे ये रिक्वायरमेंट है, और हम खेले हुए बेस्ट कप्तानों की, वो आपको कहते थे भाई ये लिमिटेशन है आपकी, इम्प्रूव करके आओ, इम्प्रूव करके आओ। हम इम्प्रूव करके आते थे। अनफॉर्चुनेटली ना कप्तान को पता है कि हमें बड़े मैचेस में करना क्या है, और ना आपके क्रिकेट बोर्ड को पता है बाय द वे। और जो उसके साथ मुंसलिक लोग हैं, आप देखें अभी बैठ के कितना शोर मचा रहे हैं। तुम लोगों ने किया क्या है? सही कह रहे हैं। ना उसामा बॉलर बन सका है, ना शादाब बन सका है, ना फास्ट बॉलर बन सके हैं, ना कोई आउटस्टैंडिंग बैट्समैन आप बना सके हैं। बैठ के आप जो है वो बोले जा रहे हैं। ठीक समी, जिस तरह से आमिर बात कर रहे हैं बिल्कुल सही। एक अंदर से जो बात निकल रही है ना कि हम आपने भी पाकिस्तान की सब कैप सजाई है सर पर, आमिर ने भी सजाई है। दुख होता है कि जिस अंदाज से चीजें सही नहीं होती, तो लाजमी बात है कि दुख तो होगा ना। जो एक बात करना चाहता, एक रीजन थी जब मैं कह रहा था कि इंडिया नहीं जाना चाहिए वर्ल्ड कप के ऊपर, आपको दांत दिखाने चाहिए। मुझे पता था कि आपकी टीम इतनी है, आप एम्बैरेस होंगे। इस टीम से एम्बैरस तो हुए हम 2 मैचेस में, जिस तरह हम इंडिया से हारे समी, जिस तरह आज हम ऑस्ट्रेलिया से हारे, और अब हमारे अगले मैच अफगानिस्तान से 23 तारीख को चेन्नई की टर्निंग विकेट पर हम फिर नवाज को खिला लेंगे। आप समझते हैं? देखिए कहीं ना कहीं तो फैसले सख्त करने पड़ेंगे। बात हार जीत की नहीं है, लेकिन ये जिस तरीके से हम खेले ये बड़ा डिसअपॉइंटिंग है। अगर आप देखें बैटिंग की आप बात कर लें, 10 ओवर में हमारे 60 थे, हम चेस कर रहे हैं 360 समथिंग। अगले 10 ओवर में हम सिर्फ 70 रन कर रहे हैं, जब प्लेटफॉर्म मिला हुआ है, 10 विकेटें बाकी हैं। देखें उनका ओपनर खेले 8-10 ओवर उन्हें सर्वाइव किया, चांस भी मिला, लेकिन वो अगले 10 ओवर में कहाँ ले गए? टोटल बहुत आगे ले गए। तो क्या हम अपने लिए खेलते हैं कि हम 50, 60, 70, 30, 32 कर लिए बस ठीक है? अपनी बात नहीं है, यहाँ पूरी प्लानिंग है, पूरी टीम है, बाहर भी कप्तान है, कोचेज हैं, तो आपको एक प्लान किया, तो आपको वहाँ हट करना था। जहाँ आप देखेंगे 10 ओवर में 60 है, आपने न्यू बॉल सी ऑफ कर लिया, तो आप गेम में क्यों आने देने किसी को? 8 रन की एवरेज आपको चाहिए, उसको आप बजाय 9 पे ले जा रहे हैं। बैटिंग आपकी पूरी बाकी है। देखें एंड में तो सबने फिर मानना ही है और जाना ही है। तो जब आपके पास 10 विकेटें और आप वो हो, तो आपको इंटेंट दिखानी चाहिए थी। आप 20 ओवर में आपके 130 रन है, आपने चांस ही नहीं लिया। देखें 60 गज 61 गज की बाउंड्री है सामने। अगर आज देखें जंपा का बॉल इतना स्पिन नहीं हुआ, हमारे स्पिनर भी दिमाग से बॉलिंग की, स्किड हो रहा था उसका गेंद, जिसपे उसने आपने जो बात आज की है ना, वो क्रक्स है हर चीज का। बिल्कुल 4.3 ओवर्स बाकी थे, आप 62 रन से हारे। और जो समी ने बात की है, अगर आप आराम से विकेट हाथ में रख के चलते, आप कर सकते थे। आखिरी 5 ओवर में आप कर सकते थे। बात यह है यार कि जो एक बैट्समैन जा रहा है, अगर उसको खुद समझ नहीं, आपने उसको कुछ बता के भेजना है ना। बिल्कुल पता ही नहीं बस लगा, आ रहा है जा रहा है, कुछ पता नहीं समी, ऐसा लग रहा था ना कि आ रहा है जा रहा है। देखिए बातों का ये है कि पैनिक कर गए, जैसे ऐसा लगता है कि इतना बड़ा जब टोटल हो जाए तो ऐसा लगता है पैनिक हो गए। लेकिन बात वहीं आ जाती है टॉस पे। उस वक्त क्या नहीं पता था कि इतना बड़ा है, मतलब ये कि हाई स्कोरिंग गेम है, ये हाई स्कोरिंग ग्राउंड है, तो मतलब वहीं ना वहीं आपको प्लानिंग करनी चाहिए। देखें आप जंग में आ रहे हैं और आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे अगली टीम से, तो फिर ये एक चीज कहना चाहूंगा, जब आप इंडिया के खिलाफ एशिया कप का मैच खेल रहे थे, दैट वाज अ गेज फॉर यू। आपने 60 पे 4 आउट किए हुए थे, आपने 267 करवा दिया, ठीक है। उसके बाद आपके पास आपके खिलाफ ऑलमोस्ट 350 हो गया, फिर आप इंडिया से हार गए। तो आपको पता लग जाना चाहिए था, अगर उन विकेट्स के ऊपर स्पिनर्स काम नहीं कर रहे तो फिर बॉलर्स की शॉर्ट कमिंग्स है, आपको देखना चाहिए था ना। एज ए चीफ सेलेक्टर, अगर कप्तान इंसिस्टेंट है, आप कहते हैं बच्चे नहीं, इस तरह नहीं, इस तरह है। वो कहते हैं हम उसी कॉम्बिनेशन को रखना चाहते हैं जो खेल रहा है। आज क्या हुआ? पैसे किस चीज के ले रहे हैं? 8 लाख रुपए तकरीबन मिलते हैं एक वनडे के। नहीं, मैं चीफ सेलेक्टर। अच्छा, वो 25 लाख के कहते हैं जी, सेम टीम जानी है, मुझे क्यों लगा रहे हैं आप? एम ही पैसे जाया करेंगे, कौम का खजाना एम ही क्यों खराब करेंगे? ये किसी प्लेयर को दे दें।